फिर वह बहुत तेज़ी से उड़ते हुए राजू के पास जाती है। राजू, मुझे यहाँ से ले चलो राजू, मैं तुम्हारे बिना नहीं रह सकती राजू, यहाँ मेरा दम घुटता है राजू। राजू प्लीज़ प्लीज़ राजू, मुझे यहाँ से ले चलो। मैं तुझे लेने ही तो आया हूँ, पर भागा कर नहीं पगली, डोली में बिठा कर ले जाऊँगा। बाबूजी नहीं मानेंगे राजू। मानेंगे, बिल्कुल मानेंगे। तू परेशान मत हो, दिल वाले चिड़िया ले ही जाएंगे।